फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल द टेस्ट ऑफ बिहार। आज हम कपकेक बनाने जा रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है, तो आज हम ओवन में बनाएंगे। 2 एग ले लिए हैं, 40 ग्राम्स बटर ले लिए हैं। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे है, अभी इसे बाहर निकाल लिए थे। 1 पिंच हम ये सॉल्ट है, आप चाहे तो इसे स्किप कर दें। ये शुगर है टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक खाने वाला सोडा है 1.5 टेबल स्पून। ये हम मिक्स फ्रूट जैम लिए हैं। ये मैदा है, इसे 1 कप हम मैदा ले लिए हैं। ग्राम से करेंगे तो हमें 200 ग्राम मैदा है। हाफ कप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे मिल्क ले लिए हैं। कप केक बनाने के लिए ट्रे भी ले लिए हैं। इसमें हम कप का जो आकार आता है उसे भी हम डाल लिए हैं, ताकि ये आपस में चिपकेगा नहीं। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है, तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। बटर को ऐड करेंगे, साथ में शुगर भी। हम हैंड मिक्सर का यूज कर रहे हैं। आप इसे साथ में मिक्स करेंगे। एक छलनी ले लिया है, इसमें हम मैदे को डाल करके छान करके डालेंगे। साथ में ही हम बेकिंग पाउडर और नमक को भी डाल देंगे, ऐसे ही साथ में छान लेंगे। मेरा बनकर के परफेक्ट बैटर तैयार हो गया है। अब हम केक पैन में पहले हम ऑयल को लगा लेंगे। इसमें ऑयल को लगा ले ताकि ये अंदर से चिपके नहीं जब ओवन में बनाएंगे। तो आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं। मैं पहले एक केक हम कढ़ाई में बनाकर दिखाए हैं। अब इसमें भी सारे में ऑयल को ग्रीस कर लिए हैं। अब हम इसमें बैटर को डालते हैं। तो हमें 1/3 ही पूरा डालना है, ज़्यादा भर के नहीं डालेंगे, नहीं तो वो ऊपर बाहर फेंक देगा और अच्छा लगेगा भी नहीं। वो ज़्यादा नहीं डालना है। इसी तरीके से हम सारे में डाल लेंगे। देखिए हम सारे में डाल करके रेडी कर देंगे। तो इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से कर देंगे ताकि ये अच्छा से सेट हो जाए। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। ओवन को पहले से ही प्री हीट करने के लिए रख दिया था। अब इसे हम ओवन में डाल देते हैं। तो देख सकते हैं इसे हम 30 से 35 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देते हैं। आप देख सकते हैं कि हम केक को बना लिए हैं, ये बेक हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। एक को
काट करके दिखा रहे हैं कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है। आप देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट बन करके रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरे आज का रेसिपी आप कमेंट करके जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।